so busy. So yeah. So nice to see all of you today joined with us. And I just had a brief information of yesterday's your Aarambh event. And it was wonderful to see so many students participating. And I hope you all like to join it and were very enthusiastic and exciting. So, yeah. So, without any delay, we are going to start. Aaj hum start karte hain. So, yeah. I hope everybody is able to hear me. Kishle and all others are able to hear me? Yes, sir. Yeah. You are completely audible. Okay. Mm-hmm. So just I am starting the screen share. Just wait a minute. So, sir, I have to share this. This one. Full screen. Okay, just wait a minute. I'm just initializing my. Yeah. Okay. So my voice is clear, huh? And there I think a little disturbance outside from here. Are you able to hear everything? You can close the door. Okay, so now it's fading away. Yeah. So our today's session, as we were already discussed, like the mastermind behind the mysterious universe. कल जो सेशन हुआ था आप लोग का आरंभ का, सो उसमें काफी सब कुछ बताया था, काफी सारा कि हाउ आर प्रोग्राम्स गो ऑन एंड हाउ इंस्पायर इज वेरी द बेसिक एम ऑफ इंस्पायर इज टू डेवलप कैरेक्टर एंड कॉम्पिटेंस यूथ में और उनको एम्पावर करना कि ना सिर्फ वो अपना स्किल्स बढ़ा सके बट अपना जो कैरेक्टर है उसको भी डेवलप कर सके, जो कि आज के मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम में बहुत जरूरी है बताना. सो आई होप एवरीबॉडी इज रेडी. सो वी आर जस्ट गोइंग टू स्टार्ट. ओके, मास्टर माइंड बिहाइंड द मिस्टीरियस यूनिवर्स. सो पहले सेशन में इट्स क्वाइट इंटरेस्टिंग और आप सभी को बहुत अच्छा लगेगा. वी आर गोइंग टू डिस्कस सम ऑफ आवर ऑब्जर्वेशन, जस्ट we are briefly going to discuss everything, but carefully one by one try to analyze the points. और हम देखेंगे कि कैसे ये session हमको एक बहुत अच्छे level पे proceed करने ले जाता है. Okay, so here we are with the today's subtopics, what we are going to discuss. So जैसा कि मैंने बताया, हम कैसे जो अलग अलग चीजें हैं नेचर के बारे में वो देखेंगे and we will be able to analyze that. So first we will see your observation, second we will see scientific observation, third we will see a $2 million question, quite interesting. Fir ek activity karenge. Okay, so this is our basic today's schedule and just it's 7:10, so let's move on. So pehla ek point hai, who creates and maintains this beautiful harmonious universe? जैसे कभी कभार हम एक बहुत सुंदर सीनरी या बीच साइड पे होंगे या कोई लेक के किनारे होंगे और अलग अलग सो मेनी डिफरेंट प्लेसेस जहाँ पे पिकनिक मनाने जाते हैं या कुछ सेलिब्रेट करने जाते. सो आई होप हैव एक्सपीरियंस ऑफ ब्यूटीफुल नेचर एंड ऑल दैट. नाउ जस्ट ट्राई टू थिंक व्हाट वी आर what we see after seeing all these things. Just imagine, मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूँ स्क्रीन पे. I hope everybody is able to see what are these. Can comment in the chat box.
मुझे भी पता चलता रहेगा स्क्रीन पे क्या दिख रहा है. व्हाट आर दीज जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं? एनीवन? क्विक क्विक क्विक, यू हैव टू बी क्विक. कैन टाइप ऑन द चैट बॉक्स. पेंटिंग्स, यस, थैंक्स रिशु फॉर रिस्पॉन्डिंग फर्स्ट. सो दीज आर पेंटिंग्स, करेक्ट. नाउ आई know that all these paintings are related to nature, correct? And such beautiful paintings, right? Now you see, okay, these are very wonderful paintings. First question you might, after seeing the picture, would ask that who made this picture, right? And who is the artist behind it, or kaun si jagah ka ye picture hai? Ye do common questions hum bahut aasani se puchhenge. So that what I am going to tell you, जैसे कि ये जो पेंटिंग है वो विंसेंट वॉन गोग ने बनाई है, और सिमिलरली ये जो अदर पेंटिंग्स हैं वो अलग अलग आर्टिस्ट ने बनाई है. ओके, क्वाइट नाइस एंड सो वंडरफुली डिपिक्टेड. नाउ आई विल जस्ट टर्न दिस पेज. नाउ व्हाट डू यू सी? डू यू सी द रेप्लिका, करेक्ट, of these nature paintings? तो जो paintings बनाई गई हैं वो इनको देख के बनाई गई है, correct? अब देखिए, same चीज हमारे दिमाग में लेकिन आती नहीं है कि जो paintings बनाई गई है उसमें तो हम दो चीजें पूछ सकते हैं कि who made this and where does it belongs to. But same चीज हम यहाँ पे भी पूछ सकते हैं जो nature से related things हैं, कि where these came from and who made this, correct? When we see some beautiful art, कोई भी बहुत अच्छा art देखते हैं, जैसे कि इसमें painting दिखाया गया, so we necessarily inquire about the artist, correct? Like this is a wonderful video. Who is the artist? Just see this wonderful flower. Okay. To make an artificial rose, क्या क्या चाहिए हमको? पहला तो एक red paper, green paper, glue, scissors, correct? ये सब चीजें हमको चाहिए, है ना? तो इनसे कंप्लीट हो जाएगा क्या? व्हाट डू यू थिंक? लेट्स सी इन द चैट बॉक्स हु रिप्लाइज फर्स्ट. इतना इतना काफी है ये पेपर रोज बनाने के लिए? नो, ओके, कलर, ओके, कलर इज कलर्ड पेपर. नो नो नो, बट व्हाट व्हाट? या रिशु टोल्ड द फर्स्ट आंसर. तो मानस टोल्ड टेक्निक, of course technique, but where, who will put that technique, correct? The person who will make. See, main aapko bhi ye de sakta hun lekin aap nahi bana payenge, correct? So there should be a particular person who will make this rose, correct? And he will know all the technique and how it will work and what, how these things will combine. Now just turn the face again, just try to see. ये है वो इंपॉर्टेंट पर्सन. अब देखिए, अब स्क्रीन पे क्या दिख रहा है आपको? ये जो आर्टिफिशियल रोज बनाया वो तो एक रेप्लिका है, करेक्ट. नाउ हम रियल रोज की बात करें तो उसमें तो बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स चाहिए होते हैं, बल्कि आर्टिफिशियल रोज तो बहुत एक सिंपल सी क्रिएशन है. इन जो रियल रोज है उसमें क्या फ्रेग्रेंस है, क्या उसका टेक्सचर है, क्या उसकी शाइनिंग है, क्या उसकी, है ना, एलिमेंट्स है. So many different, different things. Ab now, if we inquire, same question, hai na? One question, who made this and how it made, correct? To yahan pe bhi hum agar ye question lagate hain, hai na? So we see that every art reflects an artist. So A se humne jana ki jab koi bhi art hum dekhte hain nature mein, to wo ek artist ko reflect karta hai. Okay, now see, there is a wonderful, how many of you have seen madhumakhi ka chhatta to dekha hoga sabne, hai na? Ya to asli mein dekha hoga ya to discovery to pe to zarur dekha hoga. So madhumakhi ka chhatta ek common sight hai. Now all of you, if discovery channel bhi dekha hai bahut sare logo ne, तो उस डिस्कवरी चैनल में जूम करके एकदम बताते हैं कि मधुमक्खी का छत्ता का स्ट्रक्चर कैसा होता है. और कौन कौन जानता है, तीन टाइप के मधुमक्खी होती है, जानते हैं ना सब? कौन सी होती है?
एक रिस्पॉन्ड कर सक, तीन टाइप की होती हैं मेनली, किसको याद है डिस्कवरी चैनल पे अगर देखा होगा तो, हाँ क्वीन एक हो गया, लेबर या वर्कर बीज करेक्ट, और एक और, एक और लास्ट देखो आपने रानी बता दी और सिपाही बता दिए, और क्या बचा, क्विक क्विक क्विक, अरे किंग बचा ना, किंग को क्या बोलते हैं, चलो कोई बात नहीं, ड्रोन बोलते हैं उसको, है ना। तो देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ बीस, उनका स्ट्रक्चर बहुत कुछ हमारे ऑर्गेनाइजेशन जिससे मिलता है ना, कि वर्कर बीज एक पर्टिकुलर टाइप का फंक्शन करती है, क्वीन बी एक पर्टिकुलर टाइप का फंक्शन रहती है, उसमें कैबिन भी होता है क्वीन बी का, ऐसा नहीं सबके साथ नहीं रहती, कैबिन होता है क्वीन बी का, प्रॉपर अरेंजमेंट होता है, जो इनक्यूबेशन सेंटर जिसको हम बोलते हैं, डेवलपमेंट ऑफ सेल्स, और ये सफाई के कर्मचारी, और पूरा एक ऑर्गेनाइजेशन होता है। सो जब हम ऐसा ही सिमिलर ऑर्गेनाइजेशन हम देखते हैं एक कंपनी में भी होता है, राइट, लाइक जस्ट अ सिंपल, आप लोग कॉलेज में एंट्री किए हैं, सो कॉलेज में क्या है, एक प्रिंसिपल है, फिर स्टूडेंट्स हैं, फिर स्टाफ मेंबर्स हैं, फिर उसमें टीचर्स भी हैं, सबकी अलग अलग फंक्शनैलिटी होती है, और ये पूरा मिला के एक यूनिट बनता है। सेम थिंग जो है वो हम बीज में भी देखते हैं, ऐसा नेचर में बहुत जगह देखने को मिलता है। ये एंटहिल है, स्पाइडर वेब बहुत कॉमन एग्जांपल, मैं आपको वीडियो दिखा था, ये प्ले हो सकता है, एक मिनट जस्ट, ओके टेल मी इफ यू आर एबल टू सी द वीडियो, ओके नो प्रॉब्लम, लेट्स नॉट क्वाइट इट, इट विल वेस्ट टाइम, या। और सिल्क वर्म, और ये बीवर एक टाइप का प्राणी होता है जो कि पुल बनाता है नदी पे, इंटरेस्टिंग है। सो बहुत सारे फंक्शंस होते हैं इसमें। तो जब भी हम कोई बहुत अच्छा ब्यूटीफुल ऑर्गेनाइजेशन देखते हैं तो हमको क्या रिफ्लेक्ट करता है, एक ऑर्गेनाइजर, जैसे मान लेते हैं हम बहुत बड़ी कोई कंपनी, मतलब माइक्रोसॉफ्ट की बात करते हैं, या गूगल की बात करते हैं, या अमेजन की बात करते हैं, तो इन तीनों के बात करने के साथ ही साथ आपके दिमाग में तीन पिक्चर और क्लिक होते हैं, क्या क्या क्लिक होते हैं, कोई नाम लिखेगा माइक्रोसॉफ्ट बोलते हैं तो क्या क्लिक होता है, अरे फटाफट आप लोग को रिस्पॉन्ड करना है, जैसे ही मैं क्वेश्चन पूछू तुरंत, बिल गेट्स, या करेक्ट, चलो नेक्स्ट, गूगल बोलते हैं तो क्या रिफ्लेक्ट हो रहा है, करेक्ट, फास्ट फास्ट, या मानस वॉज फर्स्ट, ओके चिराग वॉज फर्स्ट टू रिप्लाई, सुंदर पिचाई, और फिर बोलते हैं अमेज़न, ओके वेटिंग वेटिंग वेटिंग, या ऋषु पांडे बोल रहे हैं जेफ बेसोस, करेक्ट। सो जैसे जैसे मैं ये ब्यूटीफुल ऑर्गेनाइजेशंस की बात कर रहा हूँ तो आपको ऑर्गेनाइजर अपने आप क्लिक हो रहे हैं ना, जो सीईओ है, जो मेंटेन कर रहा है। सो सिमिलरली जैसे ये जो मैंने आपको नेचर में एग्जांपल बताया, इनके पीछे भी एक ऑर्गेनाइजर रहता है, ओके लेट्स मूव फॉरवर्ड। सो ए से हमने बोला आर्ट, से आर्टिस्ट, आर्टिस्ट्री से हम बोल रहे हैं आर्ट, आर्टिस्ट को ही होना चाहिए। बी बोलते हैं हम ब्यूटीफुल ऑर्गेनाइजेशन, तो हम एक ब्यूटीफुल ऑर्गेनाइजर की बात करते हैं। अब देखते हैं सी से क्या है, ठीक है, देखिए ये बहुत सुंदर कार, आई होप एवरीबडी वांट्स इट, या एप्पल का लैपटॉप, आई होप एवरीबडी वांट्स इट, ये रोलेक्स वॉच, ओमेगा वॉच, सॉरी आई वोंट, होप एवरीबडी वांट्स इट, या। और ये तो आईफल टावर, सबने बहुत बढ़िया, वन ऑफ द आर्किटेक्चर एंड मार्वल्स, एंड दिस इज ट्विन टावर्स आई थिंक सो, या वर्ल्ड ट्रेड सेंटर, and this is a wonderful, who is this personality, quick quick, who is this personality, video is freezed, is it moving, screen pe aap log dekh sakte hain kya, ha Shivaji, yeah Aditya confirmed it that it is being developed, yeah so nice, so jab hum, acha ye to bana ek stone se hai, hai na, wonderful sculptures, somebody carved it and so on. Now, अब सेम चीजें हम देखें, देखो ये एलिमेंट्स अनमैनिफेस्टेड रहते हैं, है ना, जैसा कि हमने बताया आयरन,
or wood or earth or water or so many things, hai na, steel, jo bhi hai. So these are unmanifested. Lekin jab inse koi bahut badhiya cheez banayi jati hai, creation banaya jata hai. So it looks so wonderful, correct? Lekin uske piche aap soch sakte hain kitna intelligently usko banaya jata hai, correct? Ek single watch banane ke liye kitne sare mechanism involved hote hain, correct? Now okay, similarly aapne agar dekha hoga, hai na, ki jo universe hai, सोलर सिस्टम देखा आपने, सोलर सिस्टम, उसमें भी हर एक एलिमेंट, जैसे फायर एलिमेंट से सन बना है और वाटर एलिमेंट्स और अलग अलग गैसियस एलिमेंट्स से जुपिटर सैटर्न ऐसे करके बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज, जैसे घंटे कांटे घूमते हैं एक ऑर्गेनाइज्ड वे में, वैसे चलते रहते हैं अपने ऑर्बिट्स में. तो हम जब ये बहुत सुंदर क्रिएशन देखते हैं कोई अनमैनिफेस्टेड से, तो हमको क्या रिफ्लेक्ट होता है? कोई इंटेलिजेंट पर्सन बनाया होगा इसको, है ना? सो सी से हम देखते हैं कि क्रिएशन के हिसाब से क्रिएटर होना चाहिए. एंड नाउ होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, होल्ड ऑन, नाउ यू आर जस्ट गोइंग टू विटनेस. अच्छा, ये जो आप चीज देख रहे हैं, ये कौन बता सकता है क्या है? ओके, इट्स लैगिंग, आई एम सॉरी, जस्ट yes, network connection is little down. Network, हाँ, little energy, internet. Okay. So what you are seeing on the screen, if you are able to see. Okay. Is it able to, you're able to see on the screen something? I think some internet issue is there. Just wait a minute, I will just get it fixed. Yeah. Just wait a minute, I will just get back. Hold on. And participate as enthusiastically as possible, as you are already doing. So I hope everybody is able to understand. Sabko samajh mein aa raha hai jo hum cheeze bata rahe hain, screen pe dikha rahe hain. So just I'm going to join. Just wait a minute. Little lag on the internet is there. I will just fix with connecting with new router. Yeah, so is it fine now? Is it fine now? Somebody can respond. Yes, sir. Is it now fine? It is. Yes, sir. Now it is. Okay. Yeah. At least, Kishle, you can quickly respond to me. Yeah. Otherwise, there's unnecessary time. So here we see a seed. A small seed is there. आप देख सकते हैं कि लगभग 1.5 सेंटीमीटर लगभग होगा, है ना? Now what you are going to witness, just see. ये जो सीड है, इसका पेड़ जानते हैं कितना बड़ा होता है, है ना? Just have a look. This is a seed of the giant sequoia tree, जिसका पिक्चर मैं आपको दिखाने वाला हूं. Just see on the screen. This is that tree. And it's so long, so long, so long, and so long. Okay. So just quickly dekh lete hain kitna bada hai ye tree. Ye itna bada hai ki agar, if you are able to see on the screen, ek whole mini truck iske trunk se guzar sakta hai. It's world's largest tree, and because of that, it's 84 meters high, and like that.
here is a basic comparison of that. Hmm. Yeah, so you can see how huge is this tree. Almost all the objects, even dinosaur, whale, and space shuttle is lower than this. But iska seed kitna tha? 1.5 centimeter ka just. Just think, just imagine how implicated design is there. Now, ये तो सभी ने देखा होगा. ये क्या है? Chip है, microprocessor है. ठीक है? इसमें एक प्रकार की memory होती है, कुछ units होते हैं, processors, logic gates होते हैं, और इसमें वो process करता है. Okay? Now, एक और microprocessor हमारे पास है, वो है brain. और brain की capacity जानते हैं? कितनी है? MD, author of brain, Mr. Richard Restek बताते हैं कि human brain can store more information than all the libraries in the world. I hope आप I don't know आप लोगों ने तो visit भी नहीं किया होगा college, so एक library में कितनी books रहती है, you can just go on visit. और फिर उसके बाद आप सोचिए कि पूरे state के colleges में कितनी library होगी, फिर country में कितनी library होगी, और फिर कॉन्टिनेंट में कितनी लाइब्रेरी होगी, और पूरे वर्ल्ड में कितनी लाइब्रेरी होगी. एंड जस्ट इमेजिन इतनी सारी बुक्स की इंफॉर्मेशन से भी ज्यादा इंफॉर्मेशन स्टोर कर सकता है ब्रेन. नाउ जस्ट सी व्हाट अ वंडरफुल डिजाइन इट इज. कैन यू इमेजिन? अब मैं आपको और एक बहुत अच्छी चीज दिखाता हूँ. आप लोग तो अभी शायद IIT JEE की एग्जाम देके ही आए होंगे, सो लेट्स क्विकली चेक योर नॉलेज, है ना? ब्रेविस लटाई स्ट्रक्चर, देखते हैं कौन जवाब देता है. कितने होते हैं टोटल, कितने ब्रेविस लटाई स्ट्रक्चर होते हैं? केमिस्ट्री में तो कॉमन क्वेश्चन है. 23 14 14. पक्का? डन? 14. ओके. थैंक यू सो मच. So 14 होते हैं. Yeah, correct answer is 14. So नाम नहीं पूछूंगा क्योंकि अभी टाइम नहीं है हमारे पास. फर्स्ट होता है बॉडी सेंटर टेट्रागोनल और सिंपल क्यूबिक बॉडी सेंटर, ये सब पढ़े हैं आप. सो लेट्स क्विकली गो. 14 स्ट्रक्चर होते हैं. नाउ यू सी, जितने भी वर्ल्ड में ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके एटम्स का जो स्ट्रक्चर होता है ना, वो आपने पढ़ा होगा कि इन्हीं ब्रेविस लटाई स्ट्रक्चर में से कोई एक होता है. कोई भी ऑब्जेक्ट ले लीजिए आप, और इन्हीं ब्रेविस लटाई स्ट्रक्चर में से कोई होगा, और वो इसके अलावा नहीं होता. सो यू सी, ऐसे जैसा हमको देखने को मिलता है ना, एटम्स ऐसे रैंडम घूम रहे हैं, इधर उधर जा रहे हैं, ऐसा होता नहीं है. जनरली एटम्स आर वेल स्ट्रक्चर्ड, एक प्रॉपर स्ट्रक्चर है उसका. जिस तरीके से जो मिट्टी का ढेला होता है ना, वो तो हम ऐसे ऐसे, उसका कोई शेप नहीं होता, लेकिन हम उसको एक घड़ा बना देते हैं, एक प्रॉपर शेप देते हैं, स्क्वायर सर्कल ऐसे करके. वैसे एटम्स भी प्रॉपरली अरेंज्ड होते हैं एक प्रॉपर स्ट्रक्चर में. ओके हाँ, ये एग्जांपल तो बहुत कॉमन है, सबको पता ही होगा. ग्रेफाइट जो होता है उसका कैसा स्ट्रक्चर होता है? लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है ना, हेक्सागोनल. ओके उसमें आप एक छोटा सा चेंज कर दीजिए, उसका टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर कर देंगे तो क्या होगा? वो डायमंड में कन्वर्ट हो जाएगा. और ग्रेफाइट जो है वो सॉफ्ट है, और डायमंड इज द हार्डेस्ट. सो इंपॉर्टेंट इज द स्ट्रक्चर. कैन यू इमेजिन? अभी हम देखते हैं और भी चीजें दिखाता हूँ आपको. ये तो मैंने एग्जाम्पल आपको पहले ही दिखाया सोलर सिस्टम का, है ना? तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो एक वेल ऑर्गेनाइज्ड डिजाइन के अंडर सब चीजें लाई करती हैं. जैसे मैं आपको सोलर सिस्टम का एग्जांपल दे रहा था. सो एक छोटा सा सैटेलाइट होता है जो उसको मॉनिटर करने के लिए देखिए कितने सारे पैरामीटर्स चाहिए होते हैं. आपने अगर दूरदर्शन पे वो मार्स लॉन्चिंग देखी होगी या कोई भी लॉन्चिंग देखी होगी, तो ऐसा ही सीन होता है जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं. आई होप इट इज विजिबल, है ना? सो उसमें टीवी स्क्रीन पे कंटिन्यूस 24 घंटे मॉनिटरिंग होती रहती कि ये सैटेलाइट इस ट्रेजेक्टरी पे जा रहा है, इसका हीट डिसिपेशन कितना है, ये वो, इसका ओरिएंटेशन कहाँ है, 24 घंटा, है ना? एक बार वो मार्स वाला उसका सिग्नल चला गया था, राइट, गुम गया था, यू रिमेम्बर? तो वो मिल नहीं रहा था उस हिसाब से.
सो दैट इज द इम्पोर्टेंस. एक छोटा सा सैटेलाइट जानते हैं कितना होता है वो, एक मतलब नॉर्मल सैटेलाइट जो होता है वो 5-10 किलोग्राम का होता है या 20 किलोग्राम का, बहुत बड़े बड़े है ना, इससे ज्यादा नहीं होता, 5-10-20 किलोग्राम का. तो इतना सा ऑब्जेक्ट. अभी देखिए मैं आपको जो बताने वाला हूँ, डू यू नो द वेट ऑफ अर्थ, अर्थ इज 5 किलो 10 किलो, नहीं नहीं, अर्थ इज 6 × 10⁻²⁰ मेट्रिक टन. इतना हैवी ऑब्जेक्ट, और उसको बोल दिया जाए आपको कि चलो इसको घुमा के, इसको लॉन्च करके बताओ. सो कैन यू इमेजिन, ये पॉसिबल है? लेकिन नहीं, हम तो देख रहे हैं पॉसिबल है. ऑलरेडी जो अर्थ है वो अपनी ऑर्बिट में घूमता है, और ऐसा भी नहीं कि उसको मैनेजमेंट कोई देखता रहता है या कोई यहाँ से नासा बैठ के उसको कंट्रोल करती है कि नहीं? और ऐसे एक एक ही नहीं है, ये तो अर्थ एक छोटा सा है, इससे 10-10 गुना बड़े, 20-20, 40-40, 100-100 गुना बड़े प्लैनेट्स घूमते रहते हैं, लेकिन उनको देखने के लिए कोई कंट्रोलर नहीं है. ऐसा हो सकता है? जस्ट इमेजिन कि उनको कैसे कंट्रोल करते होंगे, क्या उनमें ये पैरामीटर काम नहीं करते क्या? क्योंकि मैटर तो सेम ही होता है ना, कोई अलग से मैटर थोड़ी लाए हैं. अर्थ से ही हमने सैटेलाइट बनाई, अर्थ के ही एलिमेंट को यूज करके सैटेलाइट भेजी, तो उसको इतना मॉनिटरिंग लग रही है, और होल अर्थ इज रिवॉल्विंग, उसको मॉनिटरिंग नहीं लग रही. जस्ट थिंक कि क्या होता, क्या हो सकता है ना? सो व्हेन वी सी अ डिजाइन, हमको एक डिजाइनर के बारे में रिफ्लेक्ट होता है, क्योंकि ये जो भी चीजें मैं बताया आपको, ये एक, जैसे मैं बताया, एक सिंपल ऐसी मिट्टी का ढेला है, उसको आप डिजाइन करेंगे ना कोई स्ट्रक्चर में, तभी तो वो शेप लेगा, करेक्ट? नाउ यू सी, we are moving to the energy part, है ना, E for energy. तो हमने अभी A, B, C, D, D तक cover कर लिया, ठीक है? E से देखते हैं क्या है? E से energy. तो यहाँ पे कुछ facts हैं, presentation slide हो, मतलब live होता तो बहुत मजा आता देखने में, but आपको just बता देता हूँ. जैसे ये in 1 second, ये आप लोग click कर सकते हैं screenshot, बहुत important points हैं. In 1 second, our sun produces enough energy to meet the current needs of the entire earth for 5 lakh years. इतनी energy produce करता है 1 second में, ठीक है? और भी बहुत सारे facts बता गए हैं, तो हमारा तो कोई मतलब energy problem होनी नहीं चाहिए, है ना? अभी लेकिन देखिए, जब मैं आपसे एक question पूछूंगा, है ना, अभी ध्यान से सुनना, मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ. मान लेते हैं आप अपनी मोबाइल स्क्रीन पे अभी ये वीडियो देख रहे हैं, या लैपटॉप स्क्रीन पे ये लाइव सेशन देख रहे हैं इंस्पायर का, डिस्कवर योरसेल्फ का. तभी एक पीछे से कोई पत्थर आता है और फट से स्क्रीन को लगता है और क्रैक हो जाती है स्क्रीन. व्हाट विल बी योर फर्स्ट रिएक्शन, क्या होगा? चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, सॉरी मेंशन करने भूल गए. क्या फर्स्ट रिएक्शन क्या होगा जैसी स्क्रीन पे हिट होगा वो पत्थर? व्हाट यू विल से हाउ द स्टोन काम, राइट? और देसी में बोलता हूं, देसी भाषा में बोलता हूं, भाई किसने मारा है कि नहीं? सिंपल क्वेश्चन, पलट के हम देखेंगे. स्टोन से हमको मतलब नहीं है, लग गया गिर गया, स्टोन की इन्वेस्टिगेशन थोड़ी करेंगे हम तो पलट के देखेंगे कि किसने मारा, करेक्ट? नाउ अब सेम क्वेश्चन आपको पूछ रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना. आप जानते हैं न्यूक्लियर फ्यूजन तो पढ़ा होगा आपने. तो क्या होता है प्रोसेस, कि न्यूक्लियर फ्यूजन मान लेते हैं स्टार्ट करने के लिए, एक यूरेनियम का एक वो होता है कंटेनर, उसमें क्या करते हैं हम, एक एक्सटर्नल एक्साइटेड न्यूट्रॉन एनर्जी देके भेजते हैं उस पे. जब वो हिट करता है उस पे, तो क्या होता है, चेन रिएक्शन स्टार्ट हो जाती है ना? तो फर्दर एनर्जी रिलीज होती है, प्रोडक्शन होता रहता है, और न्यूट्रॉन्स होते हैं. अब सन पे कौन सा रिएक्शन होता है कौन बताएगा? फिजन होता है या फ्यूजन होता है? कम ऑन साइंस स्टूडेंट्स, इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स, फटाक से रिप्लाई करिए. फ्यूजन, या मानस, थैंक यू सो मच, फ्यूजन होता है, करेक्ट? तो फ्यूजन में क्या होता है, प्रोसेस क्या होता है,
डू यू नो फ्यूजन का प्रोसेस, फ्यूजन का प्रोसेस भी सेम ही होता है ना, फ्यूजन का प्रोसेस इंस्टेड फ्यूजन का प्रोसेस और डिफिकल्ट होता है. क्या होता है कि एक दो न्यूट्रॉन, दो जो प्रोटॉन है जिनको हम हाइड्रोजन बोलते हैं, वो कंबाइन होके हीलियम में कन्वर्ट हो जाते हैं और एनर्जी रिलीज करते हैं. नाउ जस्ट इमेजिन अगर मैं आपसे सेम क्वेश्चन पूछूं, रिएक्शन जो है वो अपने आप स्टार्ट होगी नहीं होगी, अनलेस यू थ्रो एन एक्सटर्नल न्यूट्रॉन या एक्सटर्नल एक्साइटेड एटम, टिल दैट रिएक्शन विल नॉट बिगन. अदरवाइज ऐसे यूरेनियम पड़ा रहेगा धरती पे तो उसमें थोड़ी रिएक्शन चालू हो जाता है या फट थोड़ी जाता है वो. गेटिंग द पॉइंट इस तरीके से. सो द बेसिक पॉइंट इज जैसे ही कोई एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस देता है तो वो रिएक्शन चेन में कन्वर्ट हो जाती है. नाउ इफ आई आस्क फर्स्ट न्यूट्रॉन हु थ्रोड ऑन द सर्फेस ऑफ द सन और द बंडल ऑफ गैसेस, फर्स्ट न्यूट्रॉन कहां से आया? इंटरेस्टिंग ना. सो व्हेनेवर वी सी द एनर्जी इट रिफ्लेक्ट सम एनर्जेटिक, क्योंकि जब तक एक्सटर्नल, जब भी कोई हम एनर्जी का सोर्स देखते हैं सो समबडी इज देयर टू प्रोड्यूस द एनर्जी, करेक्ट, एनर्जेटिक. नाउ लेट्स गो फॉरवर्ड, हमने ई तक कवर कर लिया. ओके देखो ये आपके कॉलेज का एग्जांपल है. मान लेते हैं कॉलेज में क्लासेस कब से शुरू होती हैं आप लोग की? हमारी 9 बजे से चालू होती थी तो हम लोग 8:45 को निकलते थे कॉलेज से उठ के, सीधा बेड से उठ के. सो किसने बताया आपको कि 9 बजे क्लास स्टार्ट हो रही है या ऑनलाइन जूम पे ये है? 10 से 4 है, ओके नो प्रॉब्लम. सो कौन बताया आपको ये? प्रिंसिपल ने या डायरेक्टर ने, करेक्ट. तो नेक्स्ट, इंडिया में ट्रैफिक रूल में कहां से हम चलते हैं? लेफ्ट से. लेकिन अमेरिका में कहां से चलते हैं पता है? राइट से. कौन बनाया ये लॉ? आप लोग सब जानते हैं, करेक्ट, आईसीसी में है ना, इंडियन इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल. एक वनडे इंटरनेशनल मैच में कितने ओवर होते हैं, कितने प्लेयर होंगे एक टीम में, कितने बैट्समैन एक समय पर आउट हो सकते हैं, कौन बनाया ये रूल? करेक्ट. हाँ नाउ ये तो सबने बहुत अच्छे से क्लियरली विटनेस किया होगा, पीरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट्स है ना. इसको याद करते करते तो सबके होश उड़ गए होंगे, बट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट था. सो ये सब एलिमेंट्स जो थे वो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग थे, लेकिन हम जानते हैं कि मेंडलीव ने इनको अरेंज किया और एक पर्टिकुलर फंक्शन के अकॉर्डिंग इनको अरेंज किया, करेक्ट, जिसको हम बोलते हैं पीरियोडिक लॉ, है ना, पीरियोडिक लॉ. अब मैं एक और एग्जांपल दिखाता हूँ, ये न्यूटन, क्या याद आता है आपको ये देख के, है ना, कौन सा लॉ याद आ रहा है आपको? कुछ याद आ रहा है? न्यूटन्स लॉ. हाँ न्यूटन के लॉ, ग्रेविटेशनल लॉ या ग्रेविटेशनल लॉ, करेक्ट, ऑफ कोर्स. तो यहाँ पे हम किसकी बात कर रहे हैं? लॉ की बात कर रहे हैं, है ना. तो अभी देखना मैं आपको बताऊंगा ये सब लॉज ऑफ फिजिक्स जो हैं, जो हमने पढ़े हैं, रिफ्रैक्शन, रिफ्लेक्शन, प्रिज्म और ना जाने क्या क्या आपने उन्हें देखे होंगे, इंटरनल, 3 लॉज ऑफ थर्मोडायनामिक्स, फर्स्ट लॉ, सेकेंड लॉ, थर्ड लॉ, एनर्जी, एंट्रोपी वगैरह वगैरह, है ना, माइक्रो वर्ल्ड, मैक्रो वर्ल्ड. तो हमने पहले स्टार्ट किया आपके कॉलेज के लॉ से, फिर हमने स्टार्ट किया कि आपके क्रिकेट के लॉ से, फिर ट्रैफिक लॉ से. सबको बनाने के लिए कोई ना कोई लॉ अथॉरिटी थी. नाउ अब हम बात सेम बात कर रहे हैं, ग्रेविटेशनल लॉ, थर्मोडायनेमिक्स लॉ, योर रिफ्रैक्शन लॉ, रिफ्रैक्शन लॉ, ये लॉ को बनाने के लिए कौन सी अथॉरिटी थी? इंटरेस्टिंग ना, सोचना चाहिए क्या अथॉरिटी, किसने बनाया ये लॉ, है ना, क्यों जो है वो एप्पल नीचे ही आएगा, ये क्वेश्चन पूछा था न्यूटन ने और उसने लॉ डिस्कवर किया. लेकिन जब लॉ डिस्कवर कर लिया, लेकिन लॉ मेकर कौन है ये नहीं पता कर पाया, है ना. तो हम देखते हैं हर चीज जो है मैक्रो वर्ल्ड से, कोई भी चीज लॉ के उसमें ही हमेशा चलती है, है ना, ऐसा कभी नहीं होता, मतलब नेवर द लॉज आर ब्रोकन इन द मटेरियल वर्ल्ड.
फ्लॉलेस लॉज इस हम इसलिए हम एफ से बोलते हैं, सिर्फ लॉज नहीं फ्लॉलेस लॉ. फ्लॉलेस का मतलब होता है अन लाइक उसमें फ्लॉ, फ्लॉ मतलब गलती होती है, फ्लॉलेस मतलब कोई गलती नहीं, त्रुटि नहीं है उसमें. सो ऐसे लॉज जो परफेक्टली फॉलो हो, नो केस ऑफ डिसोबीडियंस, तो उसका कौन रिफ्लेक्ट होता है? लॉ मेकर. ओके, सो नाउ इफ आई आस्क यू, यू सी ऑल दिस पर्सनैलिटीज, है ना, सभी ने देखा होगा. सो सम इज रिच, पुअर, ब्लैक, अगली, ब्यूटीफुल, रेपर, इंटेलिजेंस, साइंटिस्ट, डॉक्टर, इंजीनियर, है ना, हु डिसाइड्स? देखो हम अपनी एजुकेशन, जॉब, हस्बैंड, वाइफ, कार या घर चूज कर सकते हैं. अब देखना, लेकिन हम अपने पेरेंट्स चूज कर सकते हैं क्या? नो. क्या हम अपना फेस कट चूज कर सकते हैं क्या? नो. अपनी इंटेलिजेंस चूज कर सकते हैं क्या? नहीं, है ना. सो ऑल दीज आर ऑलरेडी गिवन टू अस, डिसाइडेड, प्री फैक्टर्स, करेक्ट. नाउ हु चूजेस दिस एंड ऑन व्हाट बेसिस? अभी हमने देखो पहले एग्जांपल देखा कि एवरीथिंग इन द वर्ल्ड इज गवर्न्ड बाय लॉज. अब जब हम ये एग्जांपल देखते हैं, अब ये क्वेश्चन देख पूछता हूं मैं, तो क्या इनके लिए कोई लॉ नहीं होना चाहिए? या जस्ट हम जो सोचते हैं रैंडम रैंडम, एवरीथिंग इज रैंडमली, ये यहाँ पैदा हो गया रैंडमली, इसका फेस ऐसा है रैंडमली, ये इंटेलिजेंट है, ऐसा हो सकता है क्या? अरे एक छोटा सा क्या बोलते हैं बॉल भी नेचर के लॉ फॉलो कर रही है, तो ये बिना लॉ के चांस से कैसे होगा? जस्ट इमेजिन, है ना. सो एवरीवेयर वी सी अ वेल डिफाइंड लॉस, और इसी लॉ को बोलते हैं हम लॉ ऑफ कर्मा. अगर आपने भगवत गीता के चैप्टर्स में पढ़ा होगा लॉ ऑफ कर्मा, यहाँ पे एक श्लोक है, कर्मणा दैव नेत्रेण जंतो देहो पत्तते स्त्रिय प्रविष्ट उदरम पुंसो रेता कणाश्रया. इस श्लोक का मतलब है कि बाय द सुपीरियर गाइडेंस अ लिविंग एंटिटी इज पुट इनटू द वूम ऑफ मदर एंड देन ही टेक्स बर्थ. जस्ट थिंक, है ना. और लॉ ऑफ कर्मा के बारे में तो हम सब जानते ही हैं, सो उसको ज्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है कि एवरीथिंग इज ऑलरेडी डिटरमाइंड. व्हाई? बिकॉज़ व्हाटएवर एक्शंस यू हैव परफॉर्म उसके बेसिस पे आपको रिएक्शंस मिलते हैं. एवरीबॉडी नोज दिस. सो टुडे यू लर्नड एन वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, आज तो हमने ऑब्जर्वेशन से देखा. ओके, सो नाउ अब हम ये तो अपन ने देखा, ठीक है, अब हमने अपने हिसाब से एनालाइज कर लिया. नाउ वी सी हाउ इज द साइंटिस्ट ऑब्जर्विंग द नेचर. अब साइंटिस्ट के बारे में तो ये आपको मोटिवेटिंग लगेगा, होप मैनी ऑफ यू हैव दीज रोल मॉडल्स. फर्स्ट एग्जाम्पल ही हमने लिया है, हु इज दिस? अल्बर्ट आइंस्टाइन. सो जस्ट सी, ये अच्छे से पढ़ लेना आप क्या बोल रहे हैं. देर इज अ परफेक्ट ब्रेन बिहाइंड ऑल नेचुरल फिजिकल लॉज. तो भैया हमने जो कंक्लूजन निकाला था वो गलत नहीं है, आइंस्टाइन भी बोल रहे हैं, है कि नहीं? या इनकी भी यही पॉइंट है, ऐसा बोल सकते हैं, इनका भी यही पॉइंट है कि ब्रेन है कोई, है ना. सेकंड, ये अरविंद स्क्रोडिंगर हैं, आप लोगों ने अगर 12th में पढ़ा होगा क्वांटम फिजिक्स, एनर्जी वेव इक्वेशन, कुछ कुछ याद आ रहा होगा तो वहां पे. अब इसमें ये बहुत लंबा स्टेटमेंट्स है, मैं आपको सिंपल सा बता देता हूँ. वो बोलते हैं कि देखो साइंस बहुत सारी चीजें बताता है, लेकिन जब हम बात करते हैं स्वीट की, स्वीट, व्हाट इज स्वीट, व्हाट इज बिटर, व्हाट इज रेड, व्हाट इज ब्लू, ये जो है ये एक्सपीरियंसिंग फिनोमिना है, समझ रहे हैं? इसको आप डिफाइन नहीं कर सकते. लाइक इफ आई फॉर एग्जांपल, कितने सभी लोगों ने गुलाब जामुन खाया है, और उसको साइंटिफिकली डिस्क्राइब करने का ट्राई कीजिए. गुलाब जामुन इज अ मेड फ्रॉम रिफाइंड फ्लोर, अ बॉल ऑफ रिफाइंड फ्लोर फ्राइड इन घी एंड इज इन द सिरप ऑफ वंडरफुल क्या बोलते हैं, शुगर सिरप डिप्ड एंड इट्स फ्लफी एंड ऑल दिस एंड इट्स टेक्सचर इज लाइक दैट, इट्स केमिकल कॉम्बिनेशन, इतना परसेंट फैट, इतना परसेंट फैट. ये सब डिस्क्रिप्शन सुनने के बाद कौन कौन को लग रहा है कि वो गुलाब जामुन जान लिया कि ऐसा होता है गुलाब जामुन? इतना ही डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं ना साइंस वाले, लेकिन इसको डिस्क्राइब करने की जरूरत है क्या? आप सिर्फ गुलाब जामुन लो और उसको खा लो, सब आपको पता चल जाएगा, कोई साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी. सो सिमिलरली लाइक साइंस इज नॉट एबल टू एक्सप्लेन दैट पॉइंट,
है ना, जो एक्सपीरियंस आपने गुलाब जामुन का लिया उसको एक्सप्लेन कर सकते हैं साइंस में, साइंटिफिक टर्म्स में? नो, दैट इज प्योरली ऑन योर एक्सपीरियंस. सो लाइक वाइज ही इज सेइंग इट इज साइलेंट अबाउट दिस. सो या और भी स्टेटमेंट्स, एक स्टोरी आती है आइजैक न्यूटन की, फिर कभी आपको सुनाऊंगा. मेनली जो हम सोलर सिस्टम की बात कर रहे थे ना, वो उन्होंने मॉडल बनाया था, वो भी एक्चुअली यही बात करने वाले थे कि देखो ये जो सोलर सिस्टम का मैंने ग्रेविटेशन लॉ डिस्कवर किया और मॉडल बनाया, ये तो मैंने बनाया है, लेकिन जो असली मॉडल है उसको कोई बनाया नहीं होगा क्या ऐसे? सो ये मैक्स बॉर्न भी यही कह रहे हैं इस तरीके से, और बड़े बड़े साइंटिस्ट, रामानुजन, करेक्ट. सो all these scientists are recommend. So many more scientists, ये जो है वो ऐसे नहीं, कोई normal scientist की बात नहीं कर रहा हूँ, 21st century के जो highest, जिनको highest intelligent scientist बोल रहे है ना, और ये नकली नहीं है, check कर लेना, ये quotes बोले हैं, ऐसा नहीं हमने लिख दिए. So they all are saying that there is a brain behind physical laws. Science cannot like describe these functions completely, or for every single law there is a lawmaker. इस तरीके से तो हमारी और इनकी जो thinking है वो शायद मिलती जुलती है, right? जो हम discuss कर रहे थे. अब $2 million question पे आते हैं. So here we are going to start. Devi और Sajjano, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है आज के जो inspire session, कौन बनेगा करोड़पति में. और ये रहा आपके सामने प्रश्न आपकी स्क्रीन पे. पहला प्रश्न आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पे, ₹1 करोड़ के लिए ये रहा. व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स? ऑप्शन ए बिग बैंग, ऑप्शन बी बिग बैंड, ऑप्शन सी इंटेलिजेंट डिजाइन, और ऑप्शन डी चांस. बहुत सोच समझ के आप लोगों को ये ऑप्शन चेक करना है. ए इज एवरीवन रेडी फॉर ए? क्या लॉक कर दिया जाए ए को? सी, सी इज आल्सो बीइंग टोल्ड, ए या सी? ओके, डी भी कोई है? ओके, कौन बताएगा? किसी एक का लेना पड़ेगा है, देखते हैं हम किसका लेते हैं. ओके, सो लेट्स सिलेक्ट इनकम स्टेटमेंट. सी, ऑप्शन सी, ऑप्शन सी इज द करेक्ट आंसर. सो जो जो ऑप्शन सी चूज किए हैं आप जीत चुके हैं ₹1 करोड़. थैंक यू सो मच. So thank you so much. बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छा ट्राई किया सबने, है ना. अभी बताता हूँ इसका करेक्ट आंसर. बाकी बहुत सारे लोगों ने ए दिया, तो डिसअपॉइंट मत होइए, हम डिस्कस करेंगे इस पे. सेकेंड क्वेश्चन, अभी भी आप लोग के पास चांस है ना. फिर से एक क्वेश्चन पूछता हूँ आपको, व्हाट इज इट्स पर्पस? अभी तो हमने बोल दिया यूनिवर्स आया है, अब इसका पर्पस क्या है? ए, ऑप्शन ए eat, be, sleep and be merry, option b kabhi khushi kabhi gum, option c no purpose, or option d to understand god and life. How many of you are ready to give the answer? D. Okay, Devi or Sajjano, D is the correct answer. Thank you so much. आप लोग ने ₹1 करोड़ जीता है, जो कॉलेज आने के बाद आप लोग को मिलेगा. So just wait for that. Okay. So thank you all very much. हम discuss करने वाले हैं इन दो questions के बारे में. दो questions जो आपको बताए गए हैं, इनको बोलते हैं $2 million question. क्यों इनकी price $2 million question क्यों है? जानते हैं क्यों? क्योंकि इन दो क्वेश्चंस के आंसर को डिस्कवर करने के लिए ऑल द साइंटिस्ट एंड लेबोरेटरीज ऑफ द होल वर्ल्ड आर बीइंग यूज्ड.
कंटिन्यूस लगी है, इसपे 2 करोड़ों करोड़ों लाखों लाखों अरबों अरबों पैसा खर्च किया जाता है इन रिसर्च पे, सिर्फ 2 क्वेश्चंस का आंसर जानने के लिए, व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स एंड व्हाट इज इट्स पर्पस। बट आप लोग को तो आंसर मिल गया, आप लोग तो जीत भी गए, कांग्रेचुलेशंस। नाउ वी सी जो हम मैं बोलने वाला था, डिस्कस करने वाले थे, हैव यू सीन अ कॉम्प्लिकेटेड मशीन विच केम बाय चांस एंड हैज नो पर्पस। जस्ट इमेजिन, अभी तो आप लोग कॉलेज नहीं आए हैं, बट जब आप लैब में आएंगे तो आप एक सीएनसी मशीन देखेंगे और वगैरह वगैरह, तो एक यूनिवर्सल मशीन होती है, यूटीएम बोलते हैं उसको, यूनिवर्सल टेस्टर मशीन, उसका एक जस्ट हमने ब्रीफली एग्जांपल लिया है ना। सो हर मशीन का एक कोई पर्टिकुलर पर्पस होता है, जैसे आपके मोबाइल का पर्पस है, कोई भी डिजाइन का पर्पस है उसका, है ना। नेक्स्ट हम ओरिजिन के ऊपर, बिग बैंग थ्योरी और बिग ब्रेन थ्योरी, इस पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। अभी बहुत सारे लोगों ने बिग बैंग ऑप्शन चूज किया था, व्हाट इज द ओरिजिन ऑफ यूनिवर्स। अभी देखिए, पढ़िए ध्यान से, सब लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अकॉर्डिंग टू बिग बैंग थ्योरी, एवरीथिंग बिगन फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ इनफाइनाइट टेम्परेचर, इनफाइनाइट डेंसिटी, इनफाइनाइट सिमल साइज दैट इज फिजिकली अनडिस्क्राइबेबल, मैथमेटिकल बियॉन्ड ऑल कॉन्सेप्शन। अच्छा चलो मैं बताता हूँ आपको कि क्या बोल रहा है। ये बोल रहा है कि यूनिवर्स एक ऐसे पॉइंट से आया है, मान लेते ये पॉइंट है। सर कैसा पॉइंट है? बोलते हैं उसमें इनफाइनाइट टेम्परेचर है, ठीक है ठीक है, इनफाइनाइट डेंसिटी है, ठीक है ठीक है, इनफाइनाइट साइज है, ठीक है इनफाइनाइट साइज है। अच्छा अच्छा अच्छा, तो कहाँ मिलेगा सर, कैसे कैसे पता करेगा? नहीं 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 नहीं, आपको मिलेगा नहीं वो, क्योंकि मैथमेटिकली इनडिस्क्राइबेबल है, मतलब इक्वेशन से निकाल नहीं सकते। अच्छा अच्छा अच्छा, और कोई तरीका है क्या? नहीं नहीं, फिजिकली भी नहीं देख सकते उसको। अच्छा तो और कोई नहीं नहीं, जो भी आप जानते हैं स्पेस और टाइम के बारे में, उन किसी भी चीज से पता नहीं कर सकते सर। तो ये कौन सा पॉइंट है सर, है ना, सिंपल थिंग। तो ऐसा पॉइंट जिसके बारे में आप कुछ बता ही नहीं सकते, डिस्क्राइब नहीं कर सकते, प्रूफ नहीं कर सकते, सो ये क्या हुआ पॉइंट, कैसे डिफाइन करेंगे? अब मैं अपना आपको ये डेफिनेशन बताई है, ठीक है, मैं अपना व्यू पॉइंट नहीं बता रहा हूँ आपको। ये देखिए इनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका क्या बोलती है, इट शुड बी एम्फेसाइज्ड द नो थ्योरी ऑफ रिलेशन हैज येट वन जनरल ऑल ओके। ये बोल रहा है कि जितनी भी थ्योरी है वो सब हाईली इम्प्रोबेबल अजम्पशन में, मतलब जो प्रूव नहीं, इम्प्रोबेबल अजम्पशन लेके बैठी है, तो एक भी थ्योरी को ऐसा फिक्स नहीं किया है कि हाँ ये ही पक्का है ऐसा। जो लोग बिग बैंग बोल रहे थे वो टेस्ट कर सकते हैं, एवरी थिंग इज अ थ्योरी, वहां पे कोई एक्सेप्टेंस ऐसा नहीं है कि परफेक्टली उसको एक्सेप्ट कर लिया गया है कि हाँ यही है, क्योंकि प्रूव ही नहीं कर सकते आप, कैसे बताओगे, है कि नहीं, सिर्फ अजम्पशन पे बेस्ड है ये। Now that's why we were telling about, है ना, these things. क्या पहले हमने ऑब्जर्वेशन देखा, साइंटिस्ट ऑब्जर्वेशन देखा, फिर हमने क्वेश्चन देखा। Now you try to analyze कि उन दोनों क्वेश्चन का आंसर क्या बिग बैंग या नो पर्पस या बाय चांस था, हमारी दो पहली ऑब्जर्वेशन को देख के। यू जस्ट ट्राई टू सी थिंक। ओके सो वी आर मूविंग टू आर लास्ट पार्ट ऑफ द सेशन, एक्टिविटी टाइम। Yeah, there is a comparison between a government of your country and universal government. जो मैं आपको finally बताने वाला हूँ organization के बारे में, ठीक है? Okay, I hope everybody is able to see on my screen that national government has these kinds of departments. Okay, Home Ministry, मेडिसन, मेडिकल, एनर्जी डिपार्टमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, डिफेंस एंड ऑल दैट। अब करना आपको ये है कि यूनिवर्सल गवर्नमेंट में इससे मिलता जुलता मुझे बताइए एस्पेक्ट या डिपार्टमेंट। देखो वन बाय वन आपको बताना है, तो होम मिनिस्ट्री से होम मिनिस्ट्री का चलो एक एग्जाम्पल बताता हूँ आपको। जैसे मान लेते हैं कि हमारे पास वाटर डिपार्टमेंट है, म्यूनिसिपल डिपार्टमेंट, तो म्यूनिसिपल डिपार्टमेंट जो है वो हमको वाटर सप्लाई करता है, तो नेचर में उससे रिलेटेड क्या है, रिवर्स रेन, करेक्ट,
मोस्ट इम्पोर्टेंटली रेन डिस्ट्रीब्यूशन का काम करता है, करेक्ट? जैसे पाइपलाइन से वाटर जाता है आपके नल में आता है, वैसे रेन हर जगह क्लाउड्स जाके डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं, करेक्ट? सो ये यूनिवर्सल गवर्नमेंट, एक एग्जाम्पल दे दिया, अब होम मिनिस्ट्री का कौन बताएगा? क्विक लॉ एंड ऑर्डर, ज्यादा टाइम नहीं लगाएंगे इसमें, इफ समबडी इज एबल टू टेल, अदरवाइज वी विल मूव टू नेक्स्ट. होम मिनिस्ट्री, लॉ एंड ऑर्डर, ओके राइट ऑन योर चैट बॉक्स, करेक्ट? So, okay, nobody is able to answer. So, I will just tell you. Home Ministry law and order maintain karta hai. Means, whatever laws, jo bhi bill pass hota hai, ya jo bhi resolution pass hota hai, uska jo implementation hai, wo maintain karta hai. Jaise maan lete hain ki abhi jo hai petrol itna itna daam hai, ya aisa aisa, jo bhi law hai, matlab reservation hai, ya jo bhi tarike ka law hai, usko maintain karke rakhta hai. So, similarly, hum universal government mein kya dekhte hain? डिफरेंट एक्शंस का रिएक्शंस होते हैं एक पर्टिकुलर टाइप का. जैसे आपको यहाँ पे दिख रहा होगा हमारी स्क्रीन पे, जैसे हम एग्जांपल लेते हैं अलग अलग एक्टिविटीज का, उसके पर्टिकुलर टाइप ऑफ सिम्टम्स या डिजीजेस होते हैं लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन कर. जैसे बताया जाता है कि वी शुड नॉट इंडल्ज इन दिस बैड हैबिट्स, इलिसिट सेक्स और ड्रिंकिंग स्मोकिंग. अगर मान लेते हैं आप लॉ ऑर्डर मेंटेन नहीं करते तो क्या रिएक्शन होगा उसका? देखिए यहाँ पे साइड में लिखा हुआ है डिजीजेस, पर्टिकुलर टाइप ऑफ डिजीजेस, एड्स, कैंसर और लिवर प्रॉब्लम. अब जस्ट नेक्स्ट पे मूव करते हैं ना, बिकॉज वी आर शॉर्ट ऑफ टाइम. सप्लाइंग मेडिसिंस, मेडिसिन कोई बताना चाहेगा? क्विक चैट बॉक्स में लिखिए. ट्रीज, हर्ब्स, या मानस, करेक्ट आंसर. आयुर्वेदिक हर्ब्स, करेक्ट. एक्चुअली ये तो बहुत मतलब उस तरह की बात है, एक्चुअली मेडिसिन आती ही नेचुरल हर्ब से है ना. सो लाइक एवरीबॉडी गेव करेक्ट आंसर, थैंक यू. नेक्स्ट मिनिस्ट्री, अभी स्टॉप कर दीजिए. मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रिसिटी एनर्जी, क्विक आयुषी, थैंक यू सो मच. सन, एग्जैक्टली करेक्ट आंसर, सन एंड मून. और फिर से सेम एग्जांपल, एक्चुअली जो हमारे पास सप्लाई एनर्जी होती है वो तो सन से ही ओरिजिन होती है, करेक्ट. थैंक यू सो मच. नेक्स्ट फाइनेंस, कौन बताएगा फाइनेंस? लेट्स सी, फाइनेंस कोई एबल टू आंसर? कम ऑन ट्राई. गुड सर्विस, राम प्रसाद इज सेइंग गोल्ड, या थैंक यू. साधना इज सेइंग गोल्ड, करेक्ट आंसर. गोल्ड, रत्नास, डायमंड्स एक्सेट्रा. फिर से आपको सेम चीज बता रहा हूँ, एक्चुअली जो करेंसी इश्यू होती है वो गोल्ड रिजर्व के ऊपर ही होती है. नेक्स्ट डिफेंस का कौन बताएगा? आर्मी नेवी या ये तो यहाँ पे है. हाँ, मानस ने सही बताया, आदेश ने भी बहुत हद तक बता दिया. इम्यून सिस्टम, करेक्ट. जैसे डिफेंस सिस्टम जो घुस बैठी है उससे फाइट करते हैं, वैसे ही हमारी बॉडी में जो जर्म्स या घुस बैठी है उनसे फाइट करते हैं, है ना, इम्यूनिटी इन द बॉडी. और ओजोन स्पीयर भी हमको प्रोटेक्ट करता है, सबको पता ही है. लास्ट एजुकेशन कम ऑन बताओ क्विकली ब्रेन एजुकेशन सिस्टम, मतलब कि एक काइंड ऑफ इंस्ट्रक्शंस. ब्रेन से हम समझते हैं उसको, वो गवर्नमेंट का हिस्सा नहीं. सफरिंग, स्ट्रगल, यूनिवर्सल गवर्नमेंट में तो सबके ऊपर कॉमन नहीं बोल सकते. लिटरेसी रेट, सो लाइक इट्स रिलेटेड टू नेशनल गवर्नमेंट. देखो एजुकेशन सिस्टम में क्या होता है, आपके पास बुक्स होती हैं, बुक्स के माध्यम से नॉलेज मिलता है. हाँ, तो वो इश्यू करती है नेशनल गवर्नमेंट, जैसे NCERT या CBSE. तो यूनिवर्सल गवर्नमेंट में नॉलेज के लिए क्या सिस्टम बताया है? हाँ मानस, थैंक यू सो मच. टाइम, सॉरी, वेदास, करेक्ट. सो वेदिक लिटरेचर्स, इनके माध्यम से हमको बताया जाता है नॉलेज, है ना.
how the things are there, how we should behave and how we should do. Okay. So thank you all very much. The point of this was the comparison I gave you, because all these above points, I would like to, if in a nutshell, I would like to tell you that nothing, जो दो example में दो questions पूछे थे ना, उनका conclusion यही था कि in the nature there is for A, for artist, for everything there is a particular type of intelligent design involved. It is not a random arrangement or random creation, correct? Everything is well organized. You see, ये इतने सारे examples तो आपके सामने हैं. Everything is well organized. Everything is functioning according to laws. Everything has a particular type of reflection or a particular type of like behavior kind of things, whatever we saw. So everything is reflecting to a particular type of energy or for a particular type of creator or designer, correct? So we will end here. The first session, Mastermind Behind the Mysterious Universe. The session was describing this only, that how there is not a random bunch of molecules or random chance events happening in the nature, but there is a mastermind, a somebody who has got brain, like Einstein was telling, somebody who has got brain to design all these things, correct? So there is a perfect designer and maintainer. So I hope all of you got this point. And this was, we are going, this was the point we were discussing in this session. Thank you all very much. So I hope we are done with the, it's already 8:03. If somebody has some questions, so he can put forward. Yeah. So they will chat, type in the chat box. Hello. If anyone has any question, he can post in the chat box. Yeah. You are seeing. Yeah, Kishle. So your voice is little low, Kishle. So you can adjust. I hope everybody heard. Yes. Based on आज का जो अभी session था, उसपे based 9 बजे quiz की link आएगी. अच्छा 9 बजे quiz की link आएगी. Yes. You can speak a little louder. Your voice is little low. आज का जो session हुआ ये DYS1, उसपे based quiz की link आएगी group official group पे, तो वहाँ से आप लोग attempt कीजिएगा. Okay, so so I hope I'm not able to see the chat. Just one, wait a minute. Yeah, chat mein shayad questions aaye honge. Or let's see. Session se related kuch क्वेश्चन या डाउट है तो वो पूछ सकते हैं, बाकी क्वेरीज के लिए तो सर आपको इंस्ट्रक्ट कर देंगे. एंड डोंट वरी, बहुत सर हम लोग पहली बार और आखिरी बार इंटरेक्ट नहीं करने वाले हैं, काफी बार हम आपसे लाइव मिल भी पाएंगे मौका मिलेगा तो. सो आई होप देयर इज नो क्वेश्चन नाउ, सो वी कैन गेट ओवर. थैंक यू ऑल वेरी मच फॉर जॉइनिंग, एंड इफ you want, you can ask, get the details from Kishle, and Mulchand sir is also there, so he can further coordinate with the students. And I wish you all the very best for your further journey to inspire. Please stay connected and get ready to learn a very exciting different sessions, very exciting information by which you discover yourself. Thank you.